दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने साउंड की आवाज़ सुनी है बहुत ज़्यादा तेज़ आ रही है। ये R600 कंप्रेसर है, 1/4 का कंप्रेसर है। ये R600 का कंप्रेसर जैसे ही आप आगे से प्रेशर दबाते हैं तो ये कंप्रेसर बंद क्यों हो जाता है, इसके बारे में भी नॉलेज देने वाला हूँ आपको। इसके बारे में भी बताने वाला हूँ, इसकी आवाज़ ठीक कैसे की जाती है। इसके लिए हमें कंप्रेसर को कटिंग करना पड़ेगा। कंप्रेसर को कटिंग करने के बाद आप लोगों को अंदर से दिखाने वाला हूँ R600 कंप्रेसर के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, कैसे इसका पंप होता है, कैसे इसकी मोटर होती है। तमाम इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग सब? उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं टैलेंट पाकिस्तान। आवाज़ को ठीक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले इसको कटिंग करना पड़ेगा, तो कटिंग कर लेते हैं। साथ साथ आपको दिखा भी देता हूँ हाईलाइट सा। और आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों ने मशीन की मुकम्मल वीडियो देखनी है कि मशीन कटिंग कैसे करती है तरतीब से, उसमें मैंने बताया हुआ, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा, तो उस वीडियो को भी जाकर देख लें। पे कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है और आपको दिखाता हूँ अंदर से ये कैसा दिखता है। तो ये आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको ये बता दूँ इसका प्रॉब्लम क्या है। आपके सामने यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये स्प्रिंग इसका साइड पे हो चुका है। इसकी जो प्लास्टिक वाली स्पॉट है वो भी इसकी आप देख सकते हैं निकल चुकी है। तो सबसे पहले तो हम इसकी आवाज़ ठीक कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को बताऊंगा ये अगर आप लोग इसको जब चला के इसके आगे हाथ रखते हैं तो ये ऑफ क्यों हो जाता है। और तो 600 कंप्रेसर को जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं तो कंप्रेसर जो वो ऑन होने के बाद स्टॉप हो जाता है। तो ये क्यों होता है इसके बारे में डिटेल बताने वाला हूँ आप लोगों को। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आप लोगों को तो तसल्ली से समझा पाऊँ। तो पहले सबसे इसकी आवाज़ ठीक कर लेते हैं। तो इसकी अभी डब्बी उतार लेते हैं। तो ये मैंने इसकी पॉइंट वाली डब्बी उतार दी है। इस कंप्रेसर को पूरा बाहर निकाल लेना है आपने। ऐसी पाइप नहीं उतारूंगा मैं, क्योंकि पाइप जो इसकी ये ट्यूब अगर आपने खोली तो इसका आपको जैन चेंज करना पड़ेगा। ये वैसे ही बाहर निकल आता है, तो आप लोग ऐसे को वैसे ही बाहर निकाल सकते हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं इसके दो जो स्प्रिंग है वो उतर चुके हैं, और यहाँ तक इसकी जो पैर की फिटिंग है वो भी निकल चुकी है। तो इसकी पैर की जो सबसे पहले फिटिंग बना लेता हूँ। तो यहाँ पे आपने इसको वापस लगा लेना है। मोटर के फिटिंग के पेज हैं, वही पेज इसके पैर का काम कर रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे इसके ऊपर मैंने लगा देना है ताकि कोई शॉर्ट वगैरह यहाँ पे ना हो, कोई मोटर वगैरह पे यहाँ पे साथ लगे। तो इसलिए यहाँ पे उन्होंने प्लास्टिक की फिटिंग रखी हुई है। तो यह मैंने चारों इसकी फिटिंग पूरी कर ली है। और यहाँ पे जो इसके स्प्रिंग गिरे हुए थे यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो ये स्प्रिंग को भी सिंपल आपने यहाँ पे इसके पाँव वाली जगह पे फिट कर लेना। दबाएंगे ऊपर से, प्रेस करेंगे तो ये लग जाएंगे। ठीक है, तो ये अच्छे से लग चुके हैं। तो यहाँ पे मैं इसकी सफाई कर लेता हूँ। कपड़े से आपने अच्छे से कचरा वगैरह इसका निकाल लेना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है कंप्रेसर रिपेयर करने के बाद कचरे की वजह से प्रॉब्लम आती है। क्योंकि कचरा अगर इसके अंदर रह जाए तो कंप्रेसर हमारा दोबारा ख़राब हो जाता है। तो कचरा मैंने साफ़ कर लिया है, तो अब इसकी दोबारा ऐसी फिटिंग कर लेते हैं। ऐसी आपने स्प्रिंग के ऊपर इसके पाँव जो है वो रख लेने हैं मुकम्मल। तो यहाँ से मैंने बहुत अच्छे से यहाँ पे इसकी पैर की फिटिंग बना ली है। तो यहाँ पे अब मैं इसकी पॉइंट वाली डब्बी भी लगा देता हूँ वापस। पॉइंट वाली डब्बी भी जैसे आपने उतारनी है वैसे आपने इसको वापस फिट कर देना है। यहाँ पे आपको ये बता दूँ, ये जो इसका पैप है डिस्चार्ज वाला, ये आपने देखना है कि कहीं पे भी यहाँ पे अटैच ना हो और बॉडी के अंदर, और ना ही ये पंप के साथ अटैच हो। यानी कि यहाँ से जैसे ही उठा यहाँ से सिर्फ राउंड होता रहे, ना पंप के साथ अटैच हो और ना ये बॉडी के साथ अटैच हो। ठीक है, और डायरेक्ट यहाँ पे डिस्चार्ज पे चला जाए। ठीक है, ताकि ये साउंड की आवाज़ पैदा ना करे। तो ये आपके सामने ये बहुत अच्छे से अब फिटिंग हो चुका है। अब ये साउंड की आवाज़ बिल्कुल नहीं करेगा। तो अभी हम इसको चला के देख लेते हैं कि ये साउंड की आवाज़ दे रहा है कि नहीं। उससे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि इसके ऊपर रिले भी लगती है, और रिले के भी आपको कनेक्शन बता दूं। तो अक्सर लोगों के माइंड में यही रहता है कि ये जो इतने पॉइंट है ये कहाँ पे कौन कौन सी वायर लगेगी, कौन सी कॉमन है, कौन सी रनिंग, कौन सी स्टार्टिंग है, आप लोगों के माइंड में नहीं रहता। तो आप लोगों को डिटेल से बता दें तो ये से भी। तो ये आप लोग देख सकते हैं ये इसका ओवरलोड है, और ओवरलोड की जो पतरी है आप लोग से देख सकते हैं यहाँ पे। ये जो पॉइंट है नीचे वाला, ये पॉइंट लगा हुआ है यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे। ठीक है, ये कॉमन वाली जगह पे, ये ऊपर कॉमन है। तो ये कॉमन से आप देख सकते हैं यहाँ पे करंट है। तो यहाँ पे इसके जो दूसरी साइड पे ओवरलोड का पॉइंट है, ये ऊपर यहाँ पे पतरी के जरिए यहाँ पे आया हुआ है। तो मतलब ये जो ऊपर वाली साइड पे जो पॉइंट है ये इसका कॉमन है। ठीक है, अब मैं दूसरी की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग दूसरी जगह पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे एन लिखा हुआ है, एस लिखा हुआ है, और यहाँ पे
अर्थ का पॉइंट बना हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये जो पतरी है ये अर्थ वाली, ये यहाँ तक अर्थ की पतरी है, ठीक है। ये जो बॉडी वाली पतरी है यहाँ पे अर्थ लगा सकते हैं आप, ये एक ही है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पतरी अटैच होकर यहाँ पे नीचे लगी हुई है। ये वाले तीनों पॉइंट इसके जो ये अर्थ के हैं, ठीक है। तो ये अर्थ वाली पतरी है, और ऊपर ये वाली जो पतरी आप दो लोग देख पा रहे हैं, ये सिर्फ जोड़ के लिए है, ठीक है। आपको जोड़ के लिए पतरी दी हुई है, यानी कि ज्वाइंट कोई भी आपने वायर को आपस में दो को अटैच करना है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसका रिले के साथ कोई भी ऐसा कनेक्शन नहीं है जिसकी वजह से रिले के अंदर करंट जाए। अब मैं बात कर लेता हूँ इसके बारे में। ये जो नीचे वाला कनेक्शन आपको नज़र आ रहा है ये एक ही कनेक्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यू बना हुआ है, ये दोनों यानी कि ये जो 4 पॉइंट है ये एक ही है। यहाँ पे ये एन लिखा हुआ है, ये रनिंग का पॉइंट है, और ऊपर जो आप स्टार्टिंग देख रहे हैं ऐसे लिखा हुआ है, ये स्टार्टिंग का पॉइंट है, और इसका जो पॉइंट है ये वाला है, ठीक है। ये स्टार्टिंग का पॉइंट है। और यहाँ पे मैं आप ये बता दूं, जैसे आप लोग इसको रनिंग कैपेसिटर लगाते हैं, रनिंग कैपेसिटर आपने कहाँ पे वायर लगानी है। रनिंग कैपेसिटर की एक वायर आप कहीं पे भी इन चारों पे लगा सकते हैं, और दूसरी जो वायर आपने यहाँ पे एस पे लगानी है। तो मुकम्मल डिटेल इसके बारे में बता दी। अगर आप लोगों के माइंड में फिर भी कुछ सवाल रह जाए तो आप मुझे बता दीजिएगा। और आप लोगों को कॉमन रनिंग स्टार्टिंग अगर नहीं पता कि कॉमन रनिंग स्टार्टिंग क्या चीज़ है और कैसे इसको चेक करते हैं, कंप्रेसर की ये कॉमन है, ये रनिंग है, स्टार्टिंग है, तो आपको नहीं पता कि कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कैसे डिटेक्ट की जाती है, तो उसके बारे में मैंने वीडियो डिटेल से बनाई हुई है, आप लोग चैनल पे देख सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अब आगे बात कर लेता हूँ कंप्रेसर के बारे में। कंप्रेसर के बारे में ये बात है कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये कितना बड़ा यहाँ पे इसके सिस्टम लगा हुआ है। HTK12AA इसका जो नंबर है ये कितने नंबर का है, ये 1/4 का है। 1/4 का सिस्टम जो है वो वैसे ही आप लोगों के सामने काफ़ी बड़ा है। तो अभी मैं आपको कंपेरिजन करने के लिए आपको बताता हूँ। 1/4 की कश्ती का आपको पंप दिखाता हूँ और इसका 600 का पंप दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों आप लोगों के सामने मैंने NL कश्ती का कंप्रेसर ले लिया है, उसका मैंने ये पंप निकाला हुआ है। ये आप देख सकते हैं ये 1/4 का पंप है। तो आप लोग देख पा रहे हैं ये भी 1/4 का पंप है, पर ये ज़्यादा बड़ा क्यों है, ठीक है। हालांकि ये छोटी बॉडी है, नेशनल का NL की जो बॉडी होती है वो बड़ी होती है, पर फिर भी इसका पिस्टन जो है वो छोटा है 1/4 का। ये एक R134 का कंप्रेसर का पंप है। तो और आप लोग ये जो देख पा रहे हैं ये R600 का कंप्रेसर है। R600 का कंप्रेसर तो छोटा ही है पर इसका पिस्टन बड़ा है। मतलब ये कहने का जब आप लोग R600 का कंप्रेसर लगाते हैं किसी भी कैपेसिटी में, तो वो उस कैपेसिटी का पिस्टन जो वो काफ़ी बड़ा होता है इसके मुकाबले R134 के। अब मैं आप लोगों को ये बताऊं कि इसका जो पिस्टन है वो ज़्यादा बड़ा क्यों होता है। यहाँ पे ये हो रहा होता है कि इसकी मोटर की स्पीड जो वो कम है, क्योंकि इसके अम्पेयर इन्होंने कम किए हुए हैं, इसी वजह से इसकी मोटर के अंदर इतनी ज़्यादा पावर नहीं है कि इसको ये धकेल सके ज़्यादा, इसलिए इन्होंने पिस्टन इसका बड़ा किया हुआ है। जैसे आप लोग इसको दबाव ज़्यादा डालते हैं तो इसकी मोटर इतनी पावर नहीं है कि इसको हैंडल कर सके और इसका प्रेशर 250-200 से आगे पॉइंट जो बर्दाश्त कर सके। इसलिए यहाँ पे ये हो रहा होता है कि जैसे आप लोग इसको प्रेस करते हैं तो यहाँ पे दबाव ज़्यादा शो हो रहा होता है इसको। जैसे आप 250 से ऊपर प्रेशर लेके जाते हैं तो मोटर के अंदर इतनी पावर नहीं होती कि इसको रोटेट से आगे इसको घुमा पाए। ये आप लोग देख पा रहे हैं आगे ये अटक रहा है अभी, क्योंकि आगे से मैंने हाथ रखा हुआ है। जैसे मैं इसको हाथ साइड पे कर रहा हूँ तो ये आम मिकदार में रोटेट कर रहा है, ठीक है। जैसे ही मैं अब इसके आगे हाथ रख लेता हूँ तो आपके सामने अभी ये देखें, अभी ये वापस धकेलता है इसको, कि इतना ज़्यादा ये प्रेशर ये सपोर्ट नहीं कर रहा, ये वापस इसको वापस धकेल देता है। कहने का मतलब मेरा यही है कि जब भी आप लोगों ने कंप्रेसर को इसको लगाना है R600 को, तो आप लोगों ने कैपरी का प्रेशर देखना है। कैपरी का प्रेशर 250 प्रेशर उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर 250 प्रेशर से ऊपर होगा तो ये कंप्रेसर आप लोगों को नहीं चलेगा। ये कंप्रेसर आप लोगों का ऑफ हो जाएगा एम्पेयर बढ़ाने के बाद। अगर तो आप लोगों को R600 गैस नहीं डालनी आती, उस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, तसल्ली से मैंने उस पर भी समझाया R600 का प्रेशर कितना होना चाहिए, हेड प्रेशर कितना होना चाहिए, गैस कितनी डालनी चाहिए, मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मैंने उसमें भी बताई है। अगर तो आप लोगों ने वो भी वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। तो चले दोस्तों, अभी मैं इसको चला के आपको लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये रिले भी इसके साथ अटैच कर लेते हैं साथ ही। तो यहाँ पे दोस्तों जो मैंने पॉइंट लगाने, एक मैंने कॉमन पे लगाना और एक मैंने नीचे जो आपको बताया कि रनिंग पे लगाना है, ठीक है, जहाँ पे N लिखा हुआ था। तो अभी कंप्रेसर को ऑन कर लेते हैं। ये मीटर पे लगा हुआ है सीरीज पे हमारे, तो यहाँ पे इसको ऑन करता हूँ। तो ये ऑन कर गया है। तो ये आप लोगों के सामने अभी यहाँ पे हम पॉइंट आ रहे हैं 4.5। तो यहाँ पे आपको कंप्रेसर अब दिखा देते हैं। कंप्रेसर आपके सामने बहुत अच्छे से यहाँ पे वर्क कर रहा है, चल रहा है। तो आप इसका जो ढक्कन फिट कर लेते हैं और इसका साउंड प्रॉब्लम भी सारा हल हो गया, और आपको मैंने डिटेल से बता दिया कि ये काम कैसे करता है और इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे इसका ऊपर ढक्कन लगा देते हैं और अभी आपको चेक करवाता हूँ कि इसका साउंड का प्रॉब्लम भी कोई नहीं आ रहा, आवाज़ नहीं आ रही। अभी सुन सकते हैं आप, आपके सामने अभी साउंड की आवाज़ कोई भी नहीं आ रही, ठीक है। तो अभी मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये बता दूं कि अगर तो आप लोगों ने वेल्डिंग की भी वीडियो देखनी है तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कंप्रेसर को वेल्ड कैसे किया जाता है उसके बारे में मैंने डिटेल से उसमें बताया हुआ है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। अगर तो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और एक प्यार से कमेंट भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों अगर तो आप लोगों को कमेंट में कोई सवाल रहेगा तो वो भी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको वहीं पे रिप्लाई करके इंशाल्लाह बता दूंगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।